दोस्तों बड़ी तेज बर्फ़ गिर रही है दोस्तों, आपको दिख रही है। और दोस्तों मैंने एक कविता लिखी है महादेव के ऊपर, जो मैं अभी आपको सुनाता हूँ। तब तक के लिए जय महादेव, जय महाकाल। छिपाना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। कौन कहता है तू सुनता नहीं किसी की, जबकि हर बार बात करता है तू। आवाज़ इसलिए नहीं आती कानों में मेरे, ध्यान भोले पे नहीं अपनी इच्छाओं पर होता है। इच्छाएं इतना शोर मचाती है, कहाँ भोले की आवाज़ मेरे कानों में पहुँच पाती है। तभी तो बंजर रहता है मेरी भक्ति का खेत, तभी तो तुमसे कहता हूँ छिपा न जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। ये बात मैं कभी नहीं समझ पाया, जब भी आया हूँ पास तेरे तो तुझे खुद से दूर पाया। जब भी तुझसे नाराज होकर दूर जाता हूँ तो तुझे भोले खुद के करीब पाता हूँ। इसलिए तेरी माया मैं कभी समझ नहीं पाता हूँ, तू मेरी बुद्धि से इस तरह फिसल जाता है जैसे हाथों से रेत। तभी तो मैं कहता हूँ छिपाना तुझसे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। मेरे भोलेनाथ, मेरा मांगना भी तुझसे जल्दी जल्दी का होता है, जिसमें सबर एक पल का भी नहीं होता है। तो लगता है महादेव ने कुछ दिया ही नहीं, तेरा देना भी महादेव जादू की तरह होता है। दे भी सब कुछ देता है और दिखाता भी नहीं, हे मेरे देवों के भी आराध्य देव। तभी तो तुमसे कहता हूँ छिपाना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। तेरे शिवलिंग के सामने जब बैठ जाता हूँ मैं, ये सोचकर हैरान हो जाता हूँ मैं। जिसका कोई मोल नहीं वो अनमोल मेरे सामने है, असली खजाना छोड़कर खुद को संसार की तरफ मोड़कर। जबकि भोला मेरे पास है, न जाने किस दौलत की आस है। आँखों और समझ का अंधा हूँ मैं, आँखों और समझ का अंधा हूँ मैं। हमेशा वो मांगता हूँ जो टिकेगा नहीं, इसलिए इस जन्म का क्या, हर जन्म का भूखा नंगा होता हूँ मैं। जो मुझसे पहले भी था मेरे बाद भी रहेगा, तू तो सत्य है महादेव तू कैसे मरेगा। उसको भूलकर उसी से नश्वर चीज़ें मांग लेता हूँ मैं। गलती खुद की होती है, गलत भोले को समझ लेता हूँ मैं। तू तो ज्ञान है, तुझ में छिपा है चारों वेद। तभी तो मैं कहता हूँ छिपा न जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। सत्य ही भोले नाथ है, ये जानना ही सत्य है। भोले नाथ के नाम से बुराई अंधकार दूर हो जाता है, जहाँ झूठ नहीं टिक पाता है। भोला वही है जहाँ धर्म है, धर्म वही है जहाँ सत्य है। जब तक हम सत्य को ना जान पाएंगे, तब तक कहाँ भोले को समझ पाएंगे। शास्त्र हमें सिखाते हैं मृत्यु सत्य है। संसार की सारी वस्तुएं स्थिर नहीं, नष्ट हैं। माया मोह में फंसकर इनसे लगाव कर बैठे हैं। लालच की आंखों से हम अंधे हैं, इसलिए ठोकर खाते हैं। संसार में रहकर सत्य को खोते हैं, इसलिए हम अपने कर्मों को रोते हैं। फिर जन्म लेते हैं, फिर मर जाते हैं, फिर जन्म लेकर लौट दोबारा आते हैं। जैसे हमारी आंखें आकाश को पूरा नहीं देख सकती, मन की कल्पना भी कहां वहां तक पहुंच सकती। शिव नाम का जो समुंदर है, बस उसकी एक बूंद ही हमारे पास है, जिसमें सारा संसार डूब सकता है। अगर सत्य को जानना है तो शिव को जानो, शिव को जानने के लिए भक्ति को पहचानो। भक्ति ही शिव तक पहुंचने का रास्ता है। भक्ति हो जाने पर ध्यान योग खुद हो जाता है। जहाँ डर भय मोह खुद छूट जाता है, जहाँ सिर्फ सत्य ही रह जाता है, फिर शिव तुमको खुद ही शिव बनाता है। फिर शिव ही शिव रह जाता है और नहीं कुछ भाता है। जय हो चंद्रमौली देव। तभी तो तुमसे कहता हूँ छिपा न जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। लोग खुशी से नाचते हैं, तू गुस्से में तांडव मचाता है। सारे संसार का मालिक तू फकीरों सी जिंदगी गुजारता है। महलों को दान कर वीराने में मौज मनाता है। हाथ में त्रिशूल, दिल में प्यार, माथे पर चांद, सिर पर गंगा, आंख में आग का गोला है। तू तो पापियों से भी प्यार करता है,
ऐसा मेरा प्यारा भोला है। जय हो कपाली देव, तभी तो मैं कहता हूँ, छिपा न जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। भोले तेरे पे ध्यान लगाने से जो पापी मन की वासना है, जो हमसे हर वक्त भोग कराती है, जो हमारी मजबूरी बनकर हमें राह से भटकाती है, तेरे पे ध्यान लगाने से काम वासना भी मर जाती है, वो भोग योग बन जाता है, मन निर्मल हो जाता है। क्योंकि मेरे भोले की आंखें बंद है ध्यान में, रोम रोम तपा है ज्ञान में। जय हो पिनाकी देव, तभी तो मैं कहता हूँ, छिपा ना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। भोले तुम क्या हो, तुम कौन हो, आपके सिवा कौन जान सकता है। ब्रह्मांड तुम हो, संसार तुम हो, ज्ञान तुम हो, शक्ति तुम हो, ऐसा कोई नाप नहीं जो तुम्हें नाप सकता है। जिसके आगे संसार भी एक छोटा सा तिनका है। शुरुआत अगर है तो अंत भी होगा, इनकी कोई शुरुआत नहीं तो अंत कहाँ से होगा। तो फिर ये क्या है, सुख नहीं दुख नहीं तो ये क्या है, हार नहीं जीत नहीं तो ये क्या है, धरती नहीं आसमान नहीं तो ये क्या है। ये जानने के लिए बुद्धिमानों की बुद्धि नाकाम है। आकार नहीं निरंकार है, तभी तो कण कण में विराजमान है, पूरा ब्रह्मांड जिनके नहीं नाखून के समान है। ज्ञान भी तुमसे उपजा है, ऐसा कौन सा विद्वान है जो अपने ज्ञान से आपको जान पाएगा, वो ज्ञानी मूर्ख बन जाएगा, जान तुमको न पाएगा। ऐसा कौन सा बल या शक्ति है जो आपके आगे ठहर सकती है। उनको पाते हैं वो सिर्फ तुमको चाहते हैं, इसलिए भोला उन्हें हमेशा अपने हृदय से लगाते हैं। आपके भक्त को तो काल भी छू नहीं पाता है, काल भी आपका नाम सुनकर डर जाता है। जय हो महाकाल देव, तभी तो मैं कहता हूँ, छिपाना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। जहाँ पुकारो वहाँ शिव है, घर जिसका पर्वत माला है, जहाँ मौत तांडव करती है, जहाँ जीना क्या मरना मुश्किल हो जाता है, मेरा भोला उसी कैलाश पर बैठकर समाधि लगाता है। जहाँ कफन बनकर बर्फ डराती है, जहाँ जिंदगी बेबस हो जाती है, मेरा भोला अपने परिवार के साथ वहाँ खेल खिलाता है। यहाँ भक्ति ही जी सकती है, बाकी सब कुछ मर जाता है। जय हो महायोगी देव, तभी तो मैं कहता हूँ, छिपाना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। भोले का मन भी भोला है, किसी की भक्ति में कोई भेद नहीं समझते। क्या पापी क्या ज्ञानी, क्या भिखारी क्या अभिमानी, क्या मूर्ख क्या राक्षस, क्या बूढ़ा क्या जवानी, भोला सबको सब कुछ देता है, भोला सबका दुख ले लेता है। जो अच्छों को नहीं बुरों को भी अपनाता है, जो लोगों के पापों पर नहीं लोगों के दिल पर नजर लगाता है, जिनको देखकर बुराई भी बुराई करना छोड़ दे, जो काल का पहिया भी मोड़ दे, जो अपने भक्तों के लिए अपनी साधना भी छोड़ दे, ऐसे हैं मेरे बसम प्रिय देव। तभी तो मैं कहता हूँ, छिपाना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। कभी कभी मन करता है तेरी आरती करते करते अपनी सांसें भी छोड़ दूँ, ऐसे मरने पे ही तो मुझे जीना नजर आता है। जब कभी दिल से महादेव तुझे याद करता हूँ, ना जाने क्यों मुझे रोना आता है। तेरे प्यार से खुद का रोम रोम गीला पाता हूँ, दया के आप त्रिनेत्र देव, तभी तो मैं कहता हूँ, छिपाना जिससे दिल का हर भेद, बोलो हर हर महादेव। भोलेनाथ के बारे में कौन क्या लिख सकता है, बस इतना जरूर जानता हूँ, ये सिर्फ प्यार से मिलते हैं, जो इनसे दिल से भक्ति करता है ये उनकी सुनते भी हैं और उनके साथ भी रहते हैं। भोलेनाथ के नाम पे हर हर महादेव। नमस्कार।